بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا یقینا یہ قرآن کلام پاک اللہ کا مقدس کلام جس کو اللہ تعالیٰ نے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل فرما کر آپ کے واسطے سے آپ کے ذریعے سے تمام انسانوں کے لیے دنیا میں بسنے والے ہر انسان کے لیے قیامت تک کے لیے جب تک اس کتاب اللہ کے اوپر عمل پیرا رہیں گے دنیا کی بقا ہے, جب اس کے بتائے ہوئے طریقے کو ترک کر دیں گے یا اختیار کرنے کا اعلان دعویٰ لیکن بے عمل رہیں گے جیسا کہ یہودیوں نے دین اسلام پر قائم رہنے کا دعویٰ کرتے ہوئے اللہ کی مقدس کتاب تورات کے احکام اور عمل پر کئی ایک چیزوں کے اندر اس کو عمل ترک کر دیا. جب بات بتلائی گئی دریافت ہوا تو یہاں تک کہہ دیا یہ ہماری کتاب میں نہیں ہے, یعنی یہ ہمارے دین میں نہیں ہے, یہ اللہ کے بتائے ہوئے طریقوں میں نہیں ہے. اور کئی ایک چیزیں انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف میں کسی کو جادوگر کہہ دیا, کسی کی پیغمبری کا انکار کر دیا, کسی کے بارے میں کسی قسم کا فیصلہ دے دیا بلا کسی دلیل کے. یہ کیفیتیں کم و بیش آج کے شورش زدہ زمانے کے اندر ظاہری طور پر دکھائی بہت دیتی ہیں. عملی اعتبار سے اسلام, اسلام کا رنگ, اسلام کا ڈھنگ, اسلامی طریقے کا خلاف کرتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں. لیکن چند ایک بندے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے کلام پاک پر کہیں نہ کہیں عمل پیرا ہیں, دنیا باقی رکھے ہیں لیکن عز و اضطراب کے ساتھ, بگاڑ کے ساتھ. یہ کیفیت بتاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے کلام پاک سے دوری ہے. دعوے داری بہت ہے. الغرض یہ اللہ تعالیٰ کا کلام پاک, اس میں ذرا بھی شک نہیں شبہ نہیں. ان لوگوں کے لیے جو شک و شبہ پیدا کرتے ہیں دین اسلام کے اندر دنیا کے تقاضے کے مطابق آگے بڑھنے میں, دین پر باقی رکھ کر دنیا کی زندگی کرنے میں, دین اسلام میں یہ طریقے نہیں ہیں, یہ سوچنا یہ غلط ہے. قرآن میں بتائے گئے چیزوں کو سمجھنا یہ ضرورت ہے. اس کی وضاحت قرآن میں کئی جگہ ہے, یہ جگہ تھی فرما دیا لا رتب ولا یابس, چھوٹی سے چھوٹی چیز زمانہ چاہے کتنا بھی بدلے, نئی چیزیں کتنے بھی پیدا ہوں, ضروریات زندگی سے جڑ جائے, اس کی وضاحت کلام پاک میں نہیں ہے, یہ سوچنا غلط ہے, یہ سوچنے غلط ہے, یعنی قرآن کو سمجھنے میں غلطی کی ہے. اللہ کا اعلان ہے کہ ہم نے ذری بھی ایک چیز بھی نہیں چھوڑی, اور قرآن کو بتایا کہ یہ ہدی, یہ قرآن ہر چیزوں کی رہنمائی کرتا ہے, طریقے بتاتا ہے, وضاحت کر دیتا ہے طریقہ اسلام پر قائم رہنے کا طریقہ کیا ہے. تو وہ صفات, وہ کیفیت والی کتاب اللہ تعالیٰ نے نازل کر دیا اللہ بندوں کے لیے, اور اس کی وضاحت کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر انہوں نے تربیت دے دی اس سلسلے کو اہل اللہ. اس لیے فرما دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے العلماء ورثۃ الانبیاء کبنی اسرائیل وغیرہ روایتیں, سارے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے وارث ہیں,
दीन के मालूमात में, कलाम पाक की हकीकत को समझने और समझाने में। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने तक सहाबा को तरबियत देने के बाद फरमा दिया कि मेरे सारे के सारे सहाबा यानी उम्मत आसमान में चमकते हुए सितारों के मानिंद रहे, जो शहरियों को तारे नजर नहीं आते, गिनती के चन्ने देखते हैं समझ लेते हैं कि इतने ही तारे हैं, ये पोल्यूशन का नतीजा नजर नहीं आते, शहर से 70-80 किलोमीटर दूर जाकर चांद के 16 के बाद आखिर तवारीख में देखें तो आसमान का ज़रा हिस्सा नज़र नहीं आएगा, सिर्फ तारों से भरा हुआ है, इसके अंदर तारे नहीं वगैरह। तो जैसे सारी दुनिया को रोशन कर रहे हैं ये नूरे इस्लाम की रोशनी के जैसा कुरान और तालीमात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आरास्ता लोग ये भी इस कस्म के मानिंद हैं, तुम इनको इख्तियार कर लो, इनके तरीक़े को अपना लो, इनकी तरह से ज़िंदगी को जान लो समझ लो, तो वह रास्ता वह तरीक़ा पाओगे। जब सारे सहाबा मुशरिकीन थे, शिर्क से हट गए, अकीदे की हर खराबी को दूर कर दिया, अमली ज़िंदगी का नमूना बन गए थे, तो इस तरह अल्लाह ताला की एक किताब हादी है, यानी खामोशी के साथ तुमको इसके अंदर घुसना पड़ेगा तो पता चलेगा, खामोशी के साथ तुम्हारे साथ मौजूद है और पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी किताब है अल्लाह की, यानी आपका वजूद अल्लाह की किताब है लेकिन नातिक है, ये किताब सामित यानी साकित यानी खामोशी के साथ तुम्हारे सामने मौजूद है, उसकी वजाहत पेश करने वाले हादी नातिक जबान के जरिए से अमल करके बतला कर हिदायतें देकर नाफरमानी की सजा को जारी करवा कर कलाए पाक के तरीकों के ऊपर साबित खतनी के साथ जिन्होंने सबूत पेश किया है उनको अजर सवाब की बशारतें सुनाकर अल्लाह के हुक्म से अल्लाह के बताए हुए तरीक़े से वो ज़बान से बयान कर दिया है। कई बातें हैं लफ्ज़ की शक्ल में नहीं मिलेंगे आप, वो हकीकत इसके अंदर मौजूद होगी। एक तबका कहने लगा, कहता है, कह रहा है, जी रहा है, इस बात में घुमंड है, मैं हक पर हूँ, जन्नत है तो मेरी मीरास। ये दावेदारी खुद खिल्लत फहम की है, इस मसले को कई पहलुओं से कई मरहले में पेश बता दिया गया, वो ये आप एक घड़े में पानी लीजिए, आधा घड़ा भरकर लेकर जाइए, जो जो चलने लगेंगे उछलने लगेगा, आवाज़ आने लगेगी, पानी की मकदार बढ़ाइए आवाज़ में फ़र्क आएगा कम होगी, और बढ़ाइए आवाज़ आएगी फर्क आएगा, पूरे घड़े को फुल करके लेकर जाइए कोई आवाज़ नहीं आएगी, पुकारा बकवास बंद हो जाएगा, सरे तस्लीम सर झुकाकर हर चीज़ को कबूल करेगा। इसलिए जितनी फहरिस्त अहलुल्लाह की है वो एक दूसरे में नफरत नहीं बढ़ाते, क्योंकि हक समझ में आ गया, हकीकत समझ में आ गई। तो ये कुरान हर किस्म के बताता है लेकिन ऐसे तरीक़े वो तरीक़े अख़वम हैं, सबसे ज़्यादा मुस्तहकम मजबूत सीधे, ये सनद अल्लाह ताला पेश करते हैं, ये समझकर इसको इख्तियार करो, और जो इसका इख्तियार कर लिया वो मोमिन है। तो कलाम पाक हर हर इंसान के लिए, जो इसको अपना लिया वो मोमिनीन है,
और इसके ऊपर आखिर तक बाकी रहना है। ये मोमिनीन है और ईमान की शनास अल्लज़ीन यअमलून अस्सालिहात, ईमान के तमाम बताए हुए तरीक़े जो अच्छे बेहतर सही जिसको नेक कहते हैं, जिस पर अमल पैरा रहते हैं करते रहते हैं। सालिहात क्या चीज़ है जिसके वजाहत कुरान ने कर दिया है, जिन जिन चीज़ों का हुक्म दिया है वो सालिहात नेकियां हैं, और जिनसे मना किया है उससे रुक जाना ये सालिहात हैं, और जब ये कर लेंगे तो अल्लाह ताला के पास उनके लिए बहुत बड़ा अज्र है, यानी जन्नत उसकी नेमत है। जबकि दुनियादारी में लगने में बहुत से फायदे दिख रहे हैं इंसान को, ये गलत फहमी दूर कर बहुत बड़ा अज्र है। इसे जन्नत को इसलिए कहते हैं कि सबसे बड़ी नेमत क्यों है, दुनिया की सारी चीज़ें जो नेमत समझकर जान लगा कर पीछे पड़ता है, जिसको जन्नत मिल जाए तो दुनिया में जितनी चीज़ें देखा था वो सारी की सारी चीज़ें हेच कमतर पता चलेंगे, जब वो चीज़ें हैं जिसकी वजात हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वाकई मेराज के तहत कि अल्लाह ताला ने जन्नत का नज़ारा करवाया, अरे लोगों उसमें वो चीज़ें हैं कभी तुम्हारे कानों ने कभी सुना ही नहीं, इन आँखों ने किसी भी इंसान की आँख ने आज तक ऐसी चीज़ों को देखा भी नहीं। देखना सुनना तो कुजा, कभी भी बड़ी से बड़ी फिक्र रखने वाले इंसान के दिलो दिमाग के अंदर उसका ख्याल तक भी गुजरा नहीं, आया तक नहीं। इसलिए इनको अजर कबीर फरमाए, बड़े बड़े नामा से नवाजे। और अल्लाह की किताब पर अमल पैरा ना होने ही की वजह से जो इस आयत से जुड़ी हुई ऊपर वाली आयतें जो तफसील गुजर रही थी, खराबी क्या थी, जो उनको जलील खार कर कर उनके खून से लुतफुत कर दिया गया सारी जमीन को, अल्लाह की किताब से जुड़कर किताबुल्लाह के ऊपर सही अमल पैरा नहीं थे, गलत अमल के जरिए से माशरे की खराबी का जरिया बन गए थे, वो नमूना पेश करके फरमा दिया। फिर भी इसके बावजूद अगर कोई ये आखिरत में ये सब कुछ मिलने वाला है, हिसाब के साथ दिया जाने वाला है, ये हकीकतें हैं, इस पर जो यकीन नहीं रखता तो सुन लो ये भी हम सुना देते हैं जो बाद में होने वाली बात गैब वाली बात, कि हमने उनके लिए बहुत ही दर्दनाक किस्म का अजाब तैयार कर रखा। अब इसके बाद तौहीद की किए जाने वाले आमाल न किए जाने आमाल उसकी वजाहत तफसील अब अगली आयत से कम में सूरह खत्म तक यही तफसीलात आती जाएंगी।